Hello students, I was teaching you repeater, router, bridge and hub. I have made you understand about what is a repeater and where can we use it and when we can use it. So I told you that when the connection is slow, that time the work of repeater is to regenerate the signal. And how it is regenerating? It is taking the signal bit by bit and regenerate it in the original strength. For example, if the wavelength of the signal is 25 hertz, then it will regenerate the signal to 25 hertz, but it will take it bit by bit. What is a hub? Hub, whenever you have gone through the topic of networking, you have realized that whenever we are teaching LAN, WAN or MAN, whenever we are teaching TCP, IP and OSI layer, then these devices are used in between. Whenever we are studying topologies in between, we are using hub, repeaters and routers. So hub is basically a multi-port repeater, multi-port. We have gone through the concept of repeater. What is a repeater? Repeater used to repeat the signal. It used to take the signal one by one, bit by bit, and make it original one. And it has two port. So if repeater has two port and hub has multi-port, means hub is collection of multi-port repeater. A hub connect multiple wires coming from different branches. Means the work of hub is to connect multiple wires. For example, the connector in star topology which connect different stations. You have understood the concept of topology. What is a topology? The physical placement of computers with the help of some communication device is called topologies. Hub cannot filter data, so data packets are sent to all the connected devices. One of the demerit of hub is that it cannot filter the data. And we have here the concept of data packets. Whenever we are studying the concept of OSI and TCP IP packet, then we layers, then we understood the concept of in which layer we are sending data, in which form. Like in some form we used to send data in the form of data packets. In some layers we used to data in the form of frames. So hub cannot filter data, so data packet are sent to all the connected devices. Types of hub, we have some different types of hubs like active hub, passive hub and intelligent hub. What is the difference between active, passive and intelligent hub? Active hub, these are the hub that have their own power supply, means that is we have some different functionality of every hub. Active hub mein kya hota hai? Inka apna power supply hota hai. And can clean, boost and relay the signal along with the network. Network ke beech mein agar kuch aata hai, jaise which is preventing a proper network connection, to wo usko clean karta hai, wo usko boost karta hai, traffic ko clean karta hai, network traffic. Jab when many people try to access the same network, to wahan pe kya ho jati hai? Network traffic ho jati hai. It serves both as a repeater as well as wiring center. Ye repeater ka bhi kaam karta hai aur wiring center ka bhi kaam karta hai. These are used to extend the maximum distance between the node. Maximum distance, what is the maximum distance? Matlab hum kitne bhi maximum distance mein apne computer ko topological way mein place kar sakte hain agar hamare paas ek active hub hai. Passive hub kya hota hai? These are the hub that collect wires from node and power supply from the active hub. Passive hub, jaise active and passive voice hota hai English mein. Ek sentence hota hai jo like I am eating an apple is eaten by me. An apple is being eaten by me. तो उसमें क्या होता है कि एक ही चीज़ को हम दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं. वैसे ही पैसिव हब क्या करता है, वो भी एक्टिव हब के पावर सप्लाई को यूज़ करता है. दीज हब रिले सिग्नल ऑन टू द नेटवर्क विदाउट क्लीनिंग एंड बूस्टिंग दैम एंड कांट बी यूज टू एक्सटेंड द डिस्टेंस बिटवीन द नोड. ये डिफरेंस हो गया एक्टिव हब और पैसिव हब के बीच में. एक्टिव हब क्या करता है, नेटवर्क को क्लीन करता है, बूस्ट करता है और
नेटवर्क को एक्सटेंड करता है कि हम नोट्स को बहुत मैक्सिमम डिस्टेंस में भी प्लेस कर सकते हैं, वेयर एज इन पैसिव वॉइस में हम उसको प्लेस नहीं कर सकते। इंटेलिजेंट हब क्या है? इट वर्क्स लाइक एक्टिव हब एंड इंक्लूड रिमोट मैनेजमेंट कैपेबिलिटी। ये एक्टिव हब के जैसे काम करता है लेकिन रिमोट मैनेजमेंट का काम करता है। दे ऑल्सो प्रोवाइड फ्लैक्सीबल डेटा रेट्स टू नेटवर्क डिवाइस। इट ऑल्सो इनेबल एन एडमिनिस्ट्रेटर टू मॉनिटर द ट्रैफिक पासिंग थ्रू द हब एंड टू कन्फिगर एंड पॉइंट इन अ हब। ये क्या करता है? ये भी नेटवर्क ट्रैफिक को रिमूव करता है। नाउ द कॉन्सेप्ट इज ऑफ ब्रिज। ये जो कॉन्सेप्ट है ये क्लास 12 के भी कंप्यूटर साइंस में है। क्लास 12 के कंप्यूटर साइंस में जब बच्चे पढ़ते हैं तो वी हैव टू गो थ्रू दीज कॉन्सेप्ट, रिपीटर, हब, राउटर, ब्रिज। ब्रिज क्या करता है? ऑपरेट एट डेटा लिंक लेयर। हमने जब रिपीटर पढ़ा था तो रिपीटर कहाँ पे काम करता है? फिजिकल लेयर में काम करता है। ब्रिज कहाँ पे काम करता है? ब्रिज काम करता है डेटा लिंक लेयर में। ब्रिज इज़ अ रिपीटर विच एड ऑन द फंक्शनैलिटी ऑफ फिल्टरिंग कंटेंट बाई रीडिंग द मैक एड्रेस ऑफ सोर्स एंड डेस्टिनेशन। ब्रिज एक रिपीटर है, ब्रिज भी एक रिपीटर है। रिपीटर का हमने क्या पढ़ा था कॉन्सेप्ट, कि रिपीटर सिग्नल को लेके उसको रीजनरेट करता है। कौन से सिग्नल को? वीक सिग्नल को। तो उसको हम इसलिए रीजनरेट करते हैं ताकि हमारा सिग्नल करप्ट ना हो जाए। एड ऑन द फंक्शनैलिटी ऑफ फिल्टरिंग कंटेंट बाई रीडिंग द मैक एड्रेस ऑफ द सोर्स एंड डेस्टिनेशन। हर कंप्यूटर का अपना एक मैक एड्रेस होता है। आईपी एड्रेस इज़ अ डिफरेंट थिंग एंड मैक एड्रेस इज़ अ डिफरेंट थिंग। तो ये क्या करता है? मैक एड्रेस को रीड करता है। इट ऑल्सो यूज़ फॉर इंटर कनेक्टिंग टू लैन वर्किंग ऑन द सेम प्रोटोकॉल। ये क्या करता है? दो लैन, अगर हम एक ही, जैसे हम एक स्कूल में हैं जहाँ पे सीनियर विंग जूनियर विंग है और लैन में हमारा नेटवर्क है, तो वो सेम प्रोटोकॉल में नेटवर्किंग एस्टेब्लिश करेगा। इट हैज़ अ सिंगल इनपुट एंड सिंगल आउटपुट पोर्ट, दस मेकिंग इट अ टू पोर्ट डिवाइस। टाइप्स ऑफ ब्रिजेस। अब ब्रिजेस मैंने जैसे आपको हब बताया कि एक्टिव हब, पैसिव हब, इंटेलिजेंट हब, वैसे ब्रिजेस कितने टाइप के हैं? ट्रांसपेरेंट ब्रिजेस, सोर्स राउटिंग ब्रिजेस, दो टाइप के हैं। ट्रांसपेरेंट ब्रिजेस क्या है? दीज आर द ब्रिज इन विच द स्टेशंस आर कम्प्लीटली अनअवेयर ऑफ द ब्रिज एग्जिस्टेंस। ये वैसे ब्रिज हैं जिसमें स्टेशंस अनअवेयर है ब्रिजेस के एग्जिस्टेंस है, कि ब्रिज है या नहीं है। वेदर और नॉट अ ब्रिज इज एडेड और डिलीटेड फ्रॉम द नेटवर्क, रिकन्फिग्रेशन ऑफ द स्टेशन इज नेसेसरी। दीज ब्रिजेस मेक यूज ऑफ टू प्रोसेसेस, दैट इज ब्रिज फॉरवर्डिंग एंड ब्रिज लर्निंग। यहाँ पे एक मेन डिफरेंस है कि ये क्या है, दो प्रोसेस को यूज़ करता है, ब्रिज फॉरवर्डिंग और ब्रिज लर्निंग। ट्रांसपेरेंट ब्रिज क्या है? ये ब्रिज है जो विच इज़ कम्प्लीटली अनअवेयर ऑफ द ब्रिज एग्जिस्टेंस, जो जिसे पता ही नहीं होता कि कोई ब्रिज उसके में काम कर रहा है। वेदर और नॉट अ ब्रिज इज एडेड और डिलीटेड फ्रॉम द नेटवर्क। सोर्स राउटिंग ब्रिज क्या करता है? इन दिस ब्रिज राउटिंग ऑपरेशन इज परफॉर्म बाय द सोर्स स्टेशन एंड द फ्रेम स्पेसिफाई विच रूट टू फॉलो। यहाँ पे सोर्स राउटिंग मतलब सोर्स, कौन से सोर्स में कौन सा सोर्स परफॉर्म करेगा राउटिंग, मतलब पाथ प्रोवाइड करेगा कि जो डेटा है वो किस सोर्स से डेस्टिनेशन तक जाएगा। एंड द फ्रेम स्पेसिफाई विच रूट टू फॉलो। द होस्ट कैन डिस्कवर द फ्रेम बाय सेंडिंग अ स्पेशल फ्रेम कॉल्ड डिस्कवरी फ्रेम। होस्ट क्या करता है? उस फ्रेम को ढूंढता है जो एक स्पेशल फ्रेम भेज के, जिसको बोलते हैं डिस्कवरी फ्रेम, विच स्प्रेड थ्रू द एंटायर नेटवर्क यूजिंग। सोर्स राउटिंग ब्रिज में क्या करता है? होस्ट डिस्कवर द फ्रेम बाय सेंडिंग अ स्पेशल फ्रेम कॉल्ड डिस्कवरी फ्रेम। होस्ट क्या करता है? फ्रेम को डिस्कवर करता है। कैसे? पहले वो एक डिस्कवरी फ्रेम भेजता है विच स्प्रेड थ्रू द एंटायर नेटवर्क यूजिंग ऑल पॉसिबल पार्ट टू द डेस्टिनेशन। मतलब ये पहले डिस्कवरी फ्रेम के थ्रू डिस्कवर करता है कौन से पाथ को फॉलो करना है सोर्स से डेस्टिनेशन में जाने के लिए। नाउ व्हाट इज़ अ स्विच? स्विच एक मल्टीपोर्ट ब्रिज है। हम कैसे देख रहे हैं? वी आर फॉलोइंग द सीक्वेंस, रिपीटर, फिर राउटर, फिर स्विच। रिपीटर क्या था? रिपीटर एक था मल्टी, रिपीटर में टू पोर्ट थे। राउटर क्या था? मल्टीपोर्ट रिपीटर था। स्विच में क्या है? स्विच एक मल्टीपोर्ट ब्रिज है विथ अ बफर एंड डिज़ाइन दैट कैन बूस्ट इट्स इफिशेंसी।
इसमें एक बफर होता है जो इसकी इफिशियंसी को बूस्ट करता है। अ लार्ज नंबर ऑफ पोर्ट्स इम्प्लाई लेस ट्रैफिक। जब किसी डिवाइस में ज़्यादा नंबर ऑफ पोर्ट्स होते हैं तो उसकी ट्रैफिक कम होती है। जैसे रिपीटर में दो पोर्ट्स होते हैं तो उसकी ट्रैफिक ज़्यादा होती है। अ स्विच इज़ अ डेटा लिंक लेयर डिवाइस। अब ये कौन से लेयर का डिवाइस है? ये डेटा लिंक लेयर डिवाइस, डेटा लिंक लेयर का डिवाइस है। हमने पढ़ा तीन डिवाइस, तीनों अलग अलग, एक डेटा लिंक का था, एक फिजिकल लेयर का था। द स्विच कैन परफॉर्म एरर चेकिंग बिफोर फॉरवर्डिंग डेटा। स्विच क्या करता है? डेटा को भेजने से पहले चेक करता है कि वेदर इट हैज़ सम एरर्स आर अवेलेबल और नॉट, विच मेक्स इट वेरी इफिशियंट एट इज डज नॉट फॉरवर्ड पैकेट दैट हैव एरर एंड फॉरवर्ड गुड पैकेट सेलेक्टिवली टू द करेक्ट पोर्ट। जो इसे इफिशियंट बनाता है क्योंकि ये उन्हीं पैकेट को भेजता है जिसमें क्या होता है, एरर्स नहीं होते। इन अदर वर्ड्स द स्विच डिवाइड द कोलिजन डोमेन ऑफ होस्ट। स्विच क्या करता है? होस्ट के कोलिजन डोमेन को डिवाइड करता है। नाउ वी हैव द कॉन्सेप्ट ऑफ राउटर। व्हाट इज़ अ राउटर? राउटर इज़ अ डिवाइस लाइक अ स्विच दैट रूट्स डेटा पैकेट बेस्ड ऑन देयर आईपी एड्रेस। राउटर भी एक डिवाइस है जो स्विच के जैसे होता है। हम इसलिए सीक्वेंस में पढ़ रहे हैं, पहले हमने रिपीटर पढ़ा, फिर हब पढ़ा, फिर ब्रिज पढ़ा, फिर स्विच पढ़ा, फिर राउटर। तो राउटर एक डिवाइस है जो स्विच के जैसे काम करता है, जो रूट्स डेटा पैकेट बेस्ड ऑन देयर आईपी एड्रेस। एक हमारे पास डिवाइस था जो मैक एड्रेस के बेसिस पे डेटा को भेज रहा था। यहाँ पे क्या है? राउटर डेटा पैकेट्स भेजता है बेस्ड ऑन आईपी एड्रेस। राउटर इज़ मेनली अ नेटवर्क लेयर डिवाइस। अब ये कौन से लेयर का डिवाइस है? ये नेटवर्क लेयर का डिवाइस है। राउटर नॉर्मली कनेक्ट लैन एंड वैन टुगेदर। राउटर क्या करता है? लैन और वैन को एक साथ कनेक्ट करता है एंड हैव अ डायनेमिकली अपडेटिंग राउटिंग टेबल। और राउटर के पास एक राउटिंग टेबल होता है जिसके बेसिस पे ये डिसीजन लेता है कि कौन से डेटा को भेजना है। राउटर डिवाइड ब्रॉडकास्ट डोमेन ऑफ होस्ट कनेक्टेड थ्रू इट। तो ये था हमारा राउटर, स्विच, ब्रिज, हब एंड रिपीटर। तो मैंने सबके बारे में डिफरेंस भी कर दिया। अभी हम सम अप करेंगे। व्हाट इज़ अ रिपीटर? रिपीटर फिजिकल लेयर में क्या काम करता है? इसका काम है सिग्नल को रीजनरेट करके उसको फिर से स्ट्रेंथन करके उसको भेजना। रिपीटर क्या करता है? रिपीटर सिग्नल को बिट बाय बिट लेता है और उसको रीजनरेट करके ओरिजिनल स्ट्रेंथ में भेजता है। और ये एक टू पोर्ट डिवाइस है। हब क्या है? हब एक मल्टी पोर्ट रिपीटर है। हमने पहले रिपीटर पढ़ा, फिर हब एक मल्टी पोर्ट रिपीटर है और हब डेटा को फिल्टर नहीं करता। हमारे पास डिफरेंट टाइप्स ऑफ हब हैं, एक्टिव हब, पैसिव हब, इंटेलिजेंट हब। एक्टिव हब कौन सा हब है? जो क्या करता है, जिसका अपना ओन पावर सप्लाई होता है और ये बूस्ट करता है, क्लीन करता है और रिले करता है सिग्नल को। वेयर एज पैसिव हब सिग्नल को बूस्ट और क्लीन नहीं करता। इंटेलिजेंट हब कौन सा हब होता है? जो अपने इंटेलिजेंट पे काम करता है, जो रिमोट मैनेजमेंट में काम करता है। ब्रिज क्या है? ब्रिज डेटा लिंक लेयर में काम करता है। दो टाइप्स के ब्रिज हैं, ट्रांसपेरेंट एंड सोर्स राउटिंग। ट्रांसपेरेंट ब्रिज को पता नहीं होता कि कौन सा ब्रिज कनेक्टेड है और कौन सा ब्रोकन है। सोर्स राउटिंग ब्रिज को पता होता है कि कौन सा सोर्स है, कौन सा डेस्टिनेशन है, कौन सा डेटा पैकेट सेंड करना है, किससे सेंड करना है। स्विच क्या है? स्विच एक मल्टी पोर्ट ब्रिज है जिसमें एक बफर होता है जो बूस्ट करता है इसकी इफिशियंसी को। और राउटर क्या है? राउटर स्विच के जैसा है जो आईपी एड्रेस के बेसिस पे डेटा भेजता है और ये दो लैन और मैन को कनेक्ट करता है। तो ये था राउटर, रिपीटर, हब एंड स्विच। आई होप यू विल अंडरस्टैंड द वीडियो। आई होप यू विल, इफ़ यू विल गो थ्रू द वीडियो, डेफिनेटली यू विल क्लियर योर मैनी डाउट्स। थैंक यू वेरी मच।